And we've got more breaking news coming in. BJP MLA Ram Kadam has made a shocking statement. During the Dahi Handi festival, the MLA promised young men attending his festival that he would kidnap any girls that they liked, even if she turned down their proposals. Well, here's what he said. आणि माझा मोबाईल नंबर लिहून घ्या 9 कोणतेही काम असेल तर साहेबांना भेटू शकता रविवार साहेब मी तिला प्रपोज केलं मला नाही म्हणते प्लीज मदत करा चुकीचं आहे 100% मदत करणार आधी तुमच्या आई वडिलांना घेऊन यायचं तुमचे आई वडील म्हटले साहेब आम्हाला ही पोरगी पसंत आहे तर काय करणार मी आ लग्न करून द्यायचं तिला पळवून आणणार आणि तुम्हाला देणार साहेब साहेब मी तिला प्रपोज केलं मला नाही म्हणते प्लीज मदत करा चुकीचं आहे 100% मदत करणार आधी तुमच्या आई वडिलांना घेऊन एमएलए स्पीकिंग ऍट द दही हांडी सेलिब्रेशन्स यस्टरडे इन मुंबई वेअर ही सेज Even if a girl turns down your proposal, don't worry, bring her to me. We will kidnap her and change her mind for you. He was addressing the Govindas and the big crowds during the Dahi Handi festival. He has a big smile on his face. But is this really something for levity? Is this something to really joke about in a country where women continue to be unsafe, where abductions take place, where rapes take place? Is kidnapping of a woman and forcing consent in a relationship really the subject matter for humor for this BJP MLA Ram Kadam? Polami Saha, who tracks the BJP for us, with us live. Polami, you know, the season of embarrassing, condemnable comments from, you know, elected representatives continues non-stop. Now this shocking statement from a pretty high-profile BJP MLA Ram Kadam. Okay, I don't think Polami can hear us. We'll try and get in a reaction from the BJP in just a short while. Okay, Sahil Joshi, our editor in Mumbai, is with us live. Sahil, Ram Kadam's shocking comment, not really the subject matter for humor, but he's chosen to make this comment at the Dahi Handi celebrations. You know, of course, I mean, it looks like that he was completely taken away by whatever was the atmosphere at that point of time. At Dahi Handi festival organized by himself in its constituency, and you know, he was it looks like that when the festival ended in the evening, he was addressing the crowd gathered there, because most of these you know, organizations have are organized by the political leaders for obvious reasons, is that this is the way that they can reach out to their constituency and the constituents. And it looked like that he wanted to speak to them, and while speaking he just lost his balance, and the way he started talking, that you know, he was actually trying to convey that you can contact me any point of time whenever you have any kind of work, and he was sharing his mobile number with the people. And while sharing that, he thought that he's being funny, but he did not realize that what he's speaking. So he directly asked that even if you propose a girl and if she is not ready to get married to you, first I will call your parents and ask your parents whether they are agreeing for this particular girl, and if then what should I do after your parents say that they like this particular girl? Then he was taking a response from the crowds, and one of the response was that you should just you know, kidnap the girl and get us married. So he repeated those remarks without realizing that what he is speaking at this point of time. And he is not only a BJP MLA, but he is also a spokesperson for the BJP. So he attends a lot of television debates and you know, press conferences whenever the party has to communicate with the media. So you know, he knows that what kind of things can be picked up by the media, and Sahil, what are the things which Sahil, just not, hold on for a moment. Ram Kadam, the BJP MLA, is with us on the phone line. Ram Kadam ji, kya aapko lagta hai ki aapke ye jo comments the, jo Dahi Handi ke festival mein jo aapne ye comments kiye the, kya ye appropriate the? मैं आपको प्रारंभ में बता दूं कि मैंने केवल इतना ही कहा है
कि शादी करते समय लड़का और लड़की दोनों के माता पिता राजी हो, उनको विश्वास में लिया जाए, उनके उनका विश्वास संपादन करके फिर शादी करे, इतना ही मेरा नौजवानों को संदेश था। और उस समय वहां पे खुशी का माहौल था, आनंद का माहौल था, वहां पे लोग नाच रहे थे, तो मेरे सामने जो नौजवान थे उन नौजवानों ने कुछ कमेंट की, वह कमेंट माइक पे रिपीट हुई है। वो जो उसके बाद में हंसा भी हुआ, यदि आप सुने, जो व्यक्ति कह रहा है कि माँ बाप ही ईश्वर है, उनको उनका उनकी आप सेवा करो, उनका सम्मान करो, वो व्यक्ति लड़की को भगाने की बात कर सकता है क्या? ये वहां के नौजवानों की कमेंट थी जो माइक पे रिपीट हुई है, ये कोई मेरा खुद का कहना नहीं है। सुबह से लेके शाम तक, केवल दो मिनट दे मुझे, सुबह से लेके शाम तक वहां पर एक ही संदेश दे रहा था कि घर की माँ बहन और पत्नी लक्ष्मी का रूप है, उनको दुखी करने वाला जीवन में कभी सुखी नहीं हो सकता। ये आपके चैनल ने भी दिखाया पूरे दिन भर। रामकरण जी, साहिल जोशी भी है हमारे साथ, वो आपसे कुछ सवाल करेंगे। साहिल, गो अहेड। राम कदम जी, हमने आपका पूरा स्पीच सुना है और आप जो अभी बात बता रहे हैं कि सम्मान करो, वो सारी चीजें आप करते हैं या आप बाकी सारी यात्राएं ऑर्गेनाइज करते हैं, वो सब ठीक है, लेकिन आप थोड़ा सा फनी होने की कोशिश कर रहे थे, वो करते समय लगता है कि आप भूल गए कि आप विधायक हैं, आप एक पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं, और जब आप लोगों के सामने बात कर रहे हैं तो लगता है कि आप किस तरीके के मर्यादाओं का पालन कर, वो शायद आप भूलते नजर आ रहे थे उसमें, आप थोड़ा सा मजाकिया अंदाज में जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं आपने सीमा पार कर दी है। आपको मेरे ख्याल से ये मान लेना चाहिए कि मजाक करते समय आपका पांव फिसल गया है थोड़ा सा, ये बात तो आपको माननी चाहिए। कहीं भी आप ये नहीं कह रहे थे उनको कि माँ बाप का आशीर्वाद लो, आपने ये पूछा कि पहले मैं आपके माँ बाप से पूछूंगा और उसके बाद, और फिर आप लोगों के पास गए, तो इससे साफ नजर आता है कि आपका पांव कहीं ना कहीं फिसल गया इसमें, बात करते समय, मजाक करते समय। साहिल जी, पहली बात तो ये है कि इसको पार्टी के साथ न जोड़े, ये मेरे मंडल के प्लेटफॉर्म पे ये कार्यक्रम होता है और इसको व्यक्तिगत तौर पे आप देखें। और जो आप कह रहे हो, मैं आपके कुछ बात से कुछ अंश सहमत हूँ, पर ये भी आपको मानना होगा कि वहां पर जिस प्रकार का क्राउड था, तो बोल दीजिए कि भाई भाषा में, नहीं नहीं, राम कदम जी, अगर आप सहमत है, आप सहमत है तो आप बोल दीजिए। आप अगर मुझसे सहमत है तो बोल दीजिए कि भाई मुझसे गलती हो गई, मैं फिसल गया, आप इतना तो बोल सकते हैं ना इसमें। आप विधायक हैं, आप मैं पार्टी से जोड़ने की बात नहीं है, लेकिन आप विधायक हैं, आप स्पोक्स पर्सन भी है पार्टी के, आपका एक पब्लिक फिगर है, ये सोच के आपको बताना चाहिए ना, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ। साहिल जी, मैं वही आपसे कह रहा हूँ कि ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट मेरा नहीं, वहाँ के जो नौजवान हैं वो नौजवानों का वहाँ पे स्टेटमेंट रिपीट किया गया है, और जो नौजवान वहाँ पे खुशी के मजाकिया तौर पे बोल रहे थे वो भी इस स्टेटमेंट को मीन नहीं कर रहे थे, वो गंभीरता से वो स्टेटमेंट नहीं था, वहाँ का माहौल अलग है। और मेरा स्टेटमेंट केवल मात्र इतना था कि माँ बाप को मत भूलो, माँ बाप की सम्मति के साथ उनको साथ में लेकर ही शादी करो, ये मैं बताना चाह रहा था। अब ये जो स्टेटमेंट आप बार बार दिखा करके सारे लोग, राजनीतिक दल इसको फायदा उठाने का प्रयास कर रहे हैं, तो उस स्टेटमेंट के साथ मेरा कोई कतई संबंध नहीं। हाँ, माइक पे रिपीट हुआ, इस पर चर्चा हो सकती है, वो मेरी गलती आप कहो तो मैं मान स्वीकार कर सकता हूँ, पर मेरा ये कहना कि माँ के सम्मति के सिवा ब्याह नहीं करना, ये तो गलत नहीं है, ये तो संस्कारों की बात है। ठीक है, मैं आपको आपका स्टेटमेंट दोबारा कहता हूँ। आपने शुरुआत की वहां पर, आप लोगों को यह कहने की कोशिश कर रहे थे कि आप मेरा मोबाइल नंबर लीजिए, आपको कोई भी काम हो आप मुझे कभी भी फोन कर सकते हैं, ये आप कहने की कोशिश कर रहे थे। ठीक है, उसके बाद आपने मुद्दा छेड़ा कि भाई आपने किसी को प्रपोज किया, किसी लड़की को, और अगर वो मानने को तैयार नहीं है, इस तरीके की बात को पब्लिकली कहना, आप माहौल जो भी हो, लेकिन आप एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पर थे, ये ऑर्गेनाइज आपने खुद किया था, वहां पर चीफ मिनिस्टर खुद आके गए थे, जब आपने यह भाषण किया उससे पहले वहां पर चीफ मिनिस्टर आके गए थे, वो दही हंडी का फेस्टिवल था, उस पूरे फेस्टिवल की एक पवित्रता है, बाकी सारी चीजें हैं, आप खुद इस सारी चीजों को मानते हैं, क्या आपको लगता है कि इस तरीके की बातें पब्लिक प्लेटफॉर्म पर छेड़ना सही था, या आपको लगता है कि अभी आप एक रिट्रोस्पेक्टिव में जाकर आपको लगता है कि आपको यह बात नहीं छेड़नी चाहिए थी, ज्यादा ठीक रहता, बाकी पॉलिटिकल फायदा कौन क्या ले रहा है वो बात की बात है। साहिल जी,
वहां पर मैं लड़कों के प्रति केवल नहीं कह रहा था, लड़की को प्रपोज कर, लड़का और लड़की दोनों के माँ बाप के प्रति कह रहा था और दोनों के बारे में कह रहा हूं। आप जो आपके और मेरी बातों में जो भेद है, वह भेद यह है कि आप समझ रहे हो मैं केवल लड़कों से कह रहा हूं, मैं लड़कों से भी और लड़कियों से भी कह रहा हूं कि माँ बाप को पूछकर ही करो। अच्छा, तो इस तरीके के ऑर्गेनाइजेशन में इस तरीके के बयानबाजी करना ठीक है आपको लगता है? आपको लगता है कि ये सब ठीक है? वो कंट्रोवर्शियल बातें मैं जो बातचीत दोहराऊंगा वो लोगों का स्टेटमेंट है, वो मेरा नहीं है। आपने जो बात छेड़ी वहां पर वो सही थी आपको लगता है? जो बात आपने छेड़ी शुरुआत की कि भाई आप किसी को प्रपोज कर रहे हैं, कोशिश क्या कर रहे थे? राम कदम जी, आप भारतीय संस्कृति की दुहाई देते हैं। आप इस विधान को ऐसा है आप राजनीतिक नेता है, आप नेता है, आप राजनीतिक नेता है, आपके फॉलोअर्स हैं, आप भारतीय संस्कृति की बात करते हैं, किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर इस तरीके से बातचीत करना कितना सही है इसका आप जवाब दीजिए सबसे पहले। अगर यही बात किसी और पार्टी के नेता ने की होती तो क्या आपका रवैया यही रहता? मैं आपको यही पूछने की कोशिश कर रहा हूँ। आप भारतीय संस्कृति की बात करते हैं, क्या आपको लगता है कि इस तरीके की बयानबाजी किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर जहाँ पर इतने सारी संख्या में लोग खड़े हैं, एक फेस्टिवल का माहौल है, उसमें इस तरीके की बातचीत करना कितना जायज है आपको लगता है? आप बाकी भले कितनी भी आपकी बात आपकी बात रखने की कोशिश करें, लेकिन इस तरीके की बात छेड़ना कितना सही है संस्कृति के मुताबिक आपको क्या लगता है? साहिल जी, क्या है, आप इस बात को इस अर्थ से ले रहे हो कि कोई लड़का लड़की को प्रपोज करेगा उसके वो मना करते तो मैं भगा के ले जाऊंगा, ऐसी बात आप जो बोल रहे हैं उसी बात को हम ले रहे हैं, हम अपनी बात नहीं रख रहे हैं, ये क्लिप तो आपकी है, आप उस बात को ये क्लिप आप ही की है, हम उसको ना हमने उसको डॉक्टर किया हुआ है, अर्थ का अनर्थ निकालोगे तो ये तो ठीक नहीं बात है ना। मैं पुनः एक बार आपसे कह रहा हूं, केवल मात्र बात इतनी ही थी, संस्कारों की बात थी कि शादी के समय हर वक्त माँ बाप को मत भूलो, इतनी ही बात थी, और लड़के के भी माँ बाप और लड़की के भी माँ बाप, आप केवल मात्र एक के ही माँ बाप पकड़ रहे हो। माँ बाप ये कौन सी संस्कृति में बैठता है, ये कौन सी संस्कृति के अंदर होता है जब आप कहते हैं कि भाई आप किसी को प्रपोज करते हैं आपको मना कर देते हैं तो मुझे क्या करना चाहिए? वहाँ पर विधायक का सवाल ही कहाँ खड़ा होता है? ये एक इतनी पर्सनल बात है कि यहाँ पर विधायक का सवाल ही कहाँ खड़ा होता है? नहीं तो आपको लगता है कि आपने जो बोला वो बिल्कुल सही बोला, उसमें कोई भी गलती नहीं थी, आपको ऐसा ही लगता है? जो माइक पे लोगों ने जो कमेंट की, दर्शकों ने जो माइक पे रिपीट हुई, ये गलती है, पर जो माँ बाप के प्रति मैं कह रहा था वो बिल्कुल सही है। चले राम कदम जी, हम उम्मीद करते हैं कि आप एक बार फिर वो क्लिप देखिए और आप समझने की कोशिश करिए कि आप विधायक हैं, एक नेता है, आप पार्टी के स्पोक्स पर्सन है, एक जिम्मेदारी के पद पर है, इस तरीके की बयानबाजी आम लोगों के भीतर ठीक नहीं लगती, खास करके जब किसी तरीके से त्योहार का माहौल हो। बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सो दिस इज शिव राम कदम, ही वॉज ट्राइंग टू से दैट ही डिड नॉट से एनीथिंग रॉन्ग, इट वॉज अ कमेंट फ्रॉम द पीपल एंड ही वॉज जस्ट मेयरली रिपीटिंग इट, एंड वॉट ही वॉज ट्राइंग टू कन्वे इज दैट यू नो एवरी वन शुड टेक देयर पेरेंट्स ब्लेसिंग्स बिफोर गेटिंग इन टू सच काइंड ऑफ थिंग, विच यू नो द क्लिप which what we are showing at yes. this point of time talks something else, but you know he is offering his own argument over that he did not make any such kind of a comment. What he actually meant was completely different, and what has been taken out of it is completely different. Absolutely. Stay with me, Sahil, because I need you. Thanks for watching the video. For more such news and updates, please like, share and subscribe to India Today. Also, check out our other great videos from our channel. We know you will love to.